हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करनियंतु आमर बनाली चैनल को आउ मध्य पाखरे थिबा बेल आइकन को क्लिक करंतु जहाँ फल आमर नुआ नुआ वीडियो सर्वप्रथमे पाई परिबे एवं आम चैनल माध्यम रे बहुत किछि शिक्षणीय कथा जानि परिबे। हेलो फ्रेंड्स, मु दीपा आपनकु बनाली चैनल ले स्वागत करुछि। फ्रेंड्स, विभिन्न बार रे जन्म होइथिबा लोकंकर विभिन्न प्रकारर चालीचलन, आचार व्यवहार, विद्या, बुद्धि, ज्ञान इत्यादि देखा जाई थाए। फ्रेंड्स, आज आम जानिबा केउ बार रे जन्म होइथिबा लोकर प्रकृति किपरि होइथाए। प्रथमे जानिबा रविवार रे जन्मित व्यक्तिଙ୍କ प्रकृति विषय रे। एही बार रे जन्म होइथिबा व्यक्ति विचक्षण, अभिमानी, क्रोधी होइथांती। स्त्री को भरपूर सुख प्रदान करिथांती। मिठा कथारे समस्तଙ୍କୁ मुग्ध करिथांती। भ्रमण प्रिय और धार्मिक होइथांती। वर्तमान जानिबा सोमवार रे जन्मित व्यक्तिଙ୍କ प्रकृति विषय रे। एही बार रे जन्म होइथिबा व्यक्ति अलसुआ, प्रियभाषी, भोगविलासी होइथांती। आउ मध्य शांतशील स्वभावर होइथांती। वर्तमान जानिबा मंगलवार रे जन्मित व्यक्तिर प्रकृति विषय रे। एही बार रे जन्म होइथिबा व्यक्ति साहसी, चंचलमती, बुद्धिमंत होइथांती। आउ मध्य चिंताशील होइथांती। फ्रेंड्स, वर्तमान जानिबा बुधवार रे जन्मित व्यक्तिर प्रकृति विषय रे। एही बार रे जन्म होइथिबा व्यक्ति गुणी, अति चतुर, धर्म कार्य रे आग्रही होइथांती। वर्तमान जानिबा गुरुवार रे जन्मित व्यक्तिर प्रकृति विषय रे। एही बार रे जन्म होइथिबा व्यक्ति बहु गुणर अधिकारी होइथाए। धार्मिक तथा क्षमावंत प्रकृतिर होइथांती। वर्तमान जानिबा शुक्रवार रे जन्मित व्यक्तिर प्रकृति विषय रे। एही बार रे जन्म होइथिबा व्यक्ति नीति नियम को मानि चलिबाकू पसंद करिथांती। परोपकारी और भ्रमण प्रिय होइथांती। वर्तमान जानिबा शनिवार रे जन्मित व्यक्तिर प्रकृति विषय रे। एही बार रे जन्म होइथिबा व्यक्ति क्षणकोपी होइथांती। पर धन रे लोभ प्रदर्शन करिथांती एवं यशस्वी अटंती। फ्रेंड्स, एहा थिला भिन्न भिन्न बार रे जात होइथिबा लोकंकर प्रकृति किपरि भिन्न भिन्न होइथाए। आशा करछि फ्रेंड्स वीडियोटी आपनको पसंद आस्थिबो। पसंद आस्थिले लाइक और शेयर करंतु। आउ मध्य आम चैनल को सब्सक्राइब करनियंतु। धन्यवाद।